श्रवण जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर श्रवण जी आपको दिल से चाहने वाले ने आपको याद किया है, कृपया करके आप अपना जल्दी से फोन उठाइए और ढेर सारी बातें कीजिए। मिस्टर श्रवण जी प्लीज पिक अप द कॉल। श्रवण जी जल्दी से आप अपना फोन उठाइए, नहीं तो आपका फोन कट